हेलो, मैं हूं टेक्नीशियन अर्बन सर्विस कंपनी से बेंगलोर। आइए देखें सबसे आम वॉशिंग मशीन प्रॉब्लम्स। स्पिन नहीं हो रहा, बेल्ट या मोटर कनेक्शन फॉल्टी हो सकता है, हम रिप्लेस करते हैं। पानी ड्रेन नहीं हो रहा, ड्रेन पंप क्लॉग्ड या खराब हो सकता है, हम साफ या चेंज करते हैं। एरर कोड E1 या F1, ये सेंसर या इनलेट इशू बताते हैं, हम टेस्ट करके रिपेयर करते हैं। पार्ट 2 में हम लाइव रिपेयर दिखेंगे। 9019349170 urban service company.live